अब आप देखिए मैं बताना क्या चाह रहा हूं कि अगर अल्लाह को कोई बात कहनी होती है या जो भी अपना एक सेंटेंस या जो भी कहता है वो उसका एक हमने एक देखा कुरान में कैसे कहा सूरतों को एक आ, लेटर से भी स्टार्ट किया फिर एक वर्ड से भी स्टार्ट किया फजर एक वर्ड से स्टार्ट किया फजरी या वर्ड अब जब अल्लाह ने एक कहा तो उसके बाद इकरा बिस्मी रबी का लगी खल पूरा एक सेंटेंस है लेकिन हमारे पास क्या इंफॉर्मेशन कराई दी गई एक नबी कार मैं पढ़ा लिखा नहीं हूं फिर कहा एक मां नबी कार मैं पढ़ा लिखा नहीं हूं फिर कहा एक मां नबी कार अब जो ऑडियंस बैठी हुई है जो आप मुझे कह रही थी वो आपके जहनों में डाल रहा है कि ये इकरा के बाद फुल स्टॉप है कौन है उन्होंने जवाब दिया रसूल ने ये बात है नहीं कुरान में इसे कहते हैं तहरीफ करना इंटरपोलेशन करना कुरान के अंदर और हम सब बैठे सुन रहे होते हैं इस तरह पढ़ा हुआ लोगों ने कुरान कि उसकी बाकायदा चीजें बो डाली उसमें और वे का का मैं पढ़ा लिखा नहीं हूं अब मैं अगर आपको कहूं फर्ज करिए मैं आपके हाथ सामने करूं ये किताब और मैं कहूं पढ़िए तो आप कहेंगे मैं पढ़ा लिखा नहीं हूं तो सवाल ये पैदा होता है क्या किताब उनके सामने आगे की थी जो कहते हैं पढ़ा लिखा नहीं हो या मैं कहूं पढ़ तुम कही पूछो क्या पढ़ कुछ चीज दिखाई थी उनको पढ़ने के लिए एक करके माइंड अब चीज़ करते थे मायने पढ़ने के मायने एक तरह के मैंने पढ़ाई थोड़ी है तो तो क्या बनाने एक तरह के मैंने पढ़ा और कोई चीज देनी पढ़ने को वैसे ही कह रहे मैं पढ़ा लिखा नहीं हूं मैं पढ़ा लिखा नहीं हूं उन्होंने कहा फिर को पढ़ा लिखा नहीं हूं मैं पढ़ा लिखा नहीं हूं तीन दफा करके फिर उन्होंने कुछ किया कुछ किया बहुत सी बातें करने के बाद फिर उनके समझ में आया कि मुझे पढ़ना नहीं मुझे रिपीट करना है तो उन्होंने एक रबिस भी रब भी कर लिया खलक एक रबिस भी रब खल खलक इंसान अमीन मतलब रिपीट कर लो और सारे रिपीट करके बैठे हुए कुछ जानते नहीं है जबकि पढ़ नहीं रहे वो जिसने अल्लाह ने कहा था पढ़ दो दफा कहा था उसकी उसकी रीजन कह रही जैसे कह रही है वो दिन देगा जो हरगिज इंसान नहीं जानता वो दिन देगा जो हरगिज नहीं जानता तो मैं कर रहा हूं कि मैंने जो कुछ बताया है वो मैं नहीं जानता था। तो अब आप बताइए अब आप मजहब के बारे में बात कर रहे हैं इतनी सारी बातें उल्टी सीधी मजहब के नाम पे आपकी बात नहीं कर रहा रहे मैं जनरल बात कर रहा हूँ जो लोग मजहब पे बात कर रहे हैं जो कुरान की कोई आयत बताते नहीं कोर्ट भी नहीं करते बातें करते चले जा रहे हैं और कह रहे हैं इस्लाम की हम दावत दे रहे हैं क्या दावत दी साहब आपने तर्जुमा भी पढ़ा रहे हैं तो एक नरेट कर रहे हैं एक, एक स्टोरी के साथ यहां बताओ ना अब ये अब ये जो पांच आयतें थी ये हिस्टोरिकली हमारे मोहम्मद सल्लाम को दी गई जो हिस्टोरिकल बात है

मेरी माँ सच बोल दिया तो अब क्या मतलब आप देखा पर तर्जमा क्या करोगे आप अब तर्जुमा की ज़िए? तर्जुमा छोड़ दो आप उम्मी लिखा है वहाँ पर बिल्कुल लिखा उम्मी लिखा बिल्कुल अच्छा पहले बहुत सारी माओ वाले पहले एक सवाल का जवाब ये ये तर्जुमा गलत तो नहीं होगा ऐसा कर देंगे आप ये बताइए अगर ऐसा तर्जुमा यहाँ बनता ही नहीं है छोड़ दे आप मगर उन्हीं पर क्यों छोड़े इसको यार भी उठा पूछ रहा हूं आपसे जब आपने मान लिया उम्मीद मेरी माँ यहाँ पर अनपढ़ माना है अनपढ़ ना तो वो चीज सही नहीं है

म के माने आपको पता है माँ जो उनके सामने इसकी आयतें पढ़ते और उनको पाक करते हैं और अल्लाह की किताब और दानाई सिखाते हैं ये कैसे ये पढ़ रहे हैं ये अगर अनपढ़ कैसे पढ़ेगा ये अगर अनपढ़ है तो पढ़ेगा कैसे भाई आप खुद सोचो आप मुंह से अनपढ़ कह रहे हो पढ़, पढ़ रहा है वो बताओ कैसे क्या कॉन्ट्रोडिक्शन होगी नहीं होगी जो मैं कह रहा हूँ अनपढ़ नहीं कह सकते आप वो तिलावत करा फईदा करा तल कुरान जानना बही नो बही जब तू पढ़ता है कुरान वो कह रहा है अनपढ़ अनपढ़ का मतलब पढ़ नहीं सकता स्टूपेड की बात वो पढ़ रहा है, कंटिन्यूस तिलावत कर रहा है अब कहना अनपढ़ है वो रसूल मैं तो नहीं मानता उनको अनपढ़ एक रसूल तिलावत आ, कर, आ, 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 रहा तो कर, कर रहा है पढ़ के सुना रहा है आपकी समझ में यह है कि वो अनपढ़ मेरे कुरान के आने से पहले अनपढ़ और आप अभी भी उनको अनपढ़ समझ रहे हैं ये गलत है ये कहा लिखा हुआ आपके पास कौन सी हिस्ट्री में लिखा हुआ इलम है मैं कह रहा हूँ कौन सी हिस्ट्री में लिखा हुआ है है। आखिर में पढ़े लिखे थे वो कौन ये कुरान खुद अपना है। क्यों ला रहा हूँ इस तो मैं कह रहा हूँ आप लाए थी इसमें आपने अभी बोले आपने ऑन कर दिया उन्होंने में पढ़े लिखे हुए थे वो तो जब थ्री टी जब की थी वहाँ साइन क्यों नहीं कर दिया उन्होंने तो उन्होंने कहा रसुल्ला काट के मोहम्मद बिन अब्दुल्ला करो देखिए पढ़ना जानना और एक एक आदमी का आलिम होना मुझे अंग्रेजी नहीं आती आज के दौर में जिसको अंग्रेजी नहीं आती उसको अनपढ़ कर रहा जरूरत है साल तक थे बाद में साल की उम्र में उनसे बड़ा आलिम कोई नहीं था लिखना अनपढ़ साल तक कह सकते नहीं तो क्यों कह रहा हूँ साल उनको तो ने, उनके उसकी बात करें जिस आयत में उम्मी लिखा हुआ दिखाऊँ मैं आपको सूर्य अराफ साथ जहां थे उम्मी नबी लिखा हुआ है एक आयत थे जिसमें उम्मी नबी आप कह रहे हैं मोहम्मद रसुल्ला के लिए इस्तेमाल हुई है आप ये कह रहे हैं बिल्कुल कह रहा हूँ खोले जरा सूरह आराफ से आप तो बोल रहे हैं ना आप सेवन अराफ जिसके उम्मी नबी है ना फिफ्टी सेवन الذين يتبعون الرسول النبيل الامي الذين يجدون مكتوبا عند عندهم في التوراة والانجيل अब आप मुझे बताइए ये, इनको दिखाएं जरा देखिए आप जो लोग इत्तिबा करते हैं रसूल की नबी उम्मी जो लिखा हुआ पाते हैं उनको अपने नजदीक तौरात में इंजील में ये कौन है ये कौन किस नबी की बात कर रहा है आप ये मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में कह रहे हैं

बेचारे को वो बहुत ज़्यादा परेशानी होगी ना इसलिए ये बताया था ये बताया था ईमान से बताया था मैं चैलेंज तो आपने क्यों बोल दिया घबराहट में घबराहट जा रहे हैं ना नहीं मैं जल्दी ले लूं नतीजा नहीं मैं इससे इसलिए कहलवा सकता हूँ क्योंकि मुझे मालूम है दुनिया में आज तक जब मैंने आयत किसी के सामने पेश करी उससे मैंने पूछा उसने एकदम बता दिया और कुरान में अल्लाह कयामत के रोज कहता है क्या तुमने कहा था अपनी माँ को उम्मी माँ भी उम्मी लिखा हुआ है कि तुम इब्ने मरियम किसको कहते हैं अल्लाह ताला है। सिर्फ वह नबी है जो माँ के साथ माँ सेटेड है ईसा सलाम वो है उम्मी नबी आप खामा का उठा के वह तरा इंजीन में लिखा उनका नाम भी लिखा हुआ है तरात इंजील में आप कुरान में देखे उसकी डेफिनेशन आपने जो कि आप प्लीज अभी नाजिल बात ही नहीं कर रहा हूँ जो आप बाइबल की बात ही नहीं करता वो तो मैं मानता ही नहीं किताब वो मैं उसको कतई तौर पे तहरीर के मानते ही नहीं हूं अल्लाह की किताब वो तो लोगों ने किताब लिखी हुई हाथों से ऐसी मैं मानता ही नहीं उसको टोटल रिजेक्ट करता हूँ हंड्रेड परसेंट एक एक सेंटेंस भी नहीं है उसमें अल्लाह का सिर्फ अल्लाह की किताब ये क्योंकि अल्लाह कहता है इससे पहले इससे पहले अगर कोई है ई तो नहीं भी किताब इमिन कबली हादार इससे पहले किताब को मैं मानता ही नहीं हूं कि वो अल्लाह की किताबें अकॉर्डिंग टू मार्क मैथ्यू लूक एंड जॉन न्यू टेस्टामेंट ओल्ड टेस्टामेंट ये सारी किताबें मैं मानता ही नहीं अल्लाह किताबें यह सब बात बहुत लंबी हो गई है और फ़ायदा कुछ नज़र नहीं आ रहा